हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके ही चैनल पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में जिस दवाई के बारे में हम आपको जानकारी देना चाहते हैं उसका नाम है सितोपलादी चूर्ण। फ्रेंड्स, डाबर इंडिया लिमिटेड का एक बहुत ही बढ़िया टोटली हर्बल आयुर्वेदिक चूर्ण जो किसी भी तरह के पुराने से पुराने सर्दी, जुखाम, खांसी, सीने या लंग्स से रिलेटेड सारी प्रॉब्लमों से निजात दिलाता है। फ्रेंड्स, डाबर सितोपलादी चूर्ण बहुत ही ज़्यादा प्रचलित और बहुत ही ज़्यादा चलन में आने वाला आयुर्वेदिक औषधि है, जिससे बच्चों से लेकर बड़े और बुज़ुर्गों तक सेवन किया जा सकता है। फ्रेंड्स, देखा गया है कि छोटे बच्चों के अंदर बहुत ही ज़्यादा कन्फ्यूज़न रहता है कि उन्हें किस तरह की दवाई का उपयोग करके उनके सर्दी जुकाम खांसी से निजात दिलाई जाए। तो फ्रेंड्स, सितोपलादी चूर्ण खांसी से राहत दिलाता है, साथ ही साथ जमे हुए कफ को, जो छोटे बच्चों में या बुज़ुर्गों में कफ जम जाता है, सीने में या फेफड़ों में जो रुकावट करता है, सांस लेने में तकलीफ़ आती है, उन सभी चीज़ों से राहत दिलाता है। फ्रेंड्स, सितोपलादी चूर्ण टोटली आयुर्वेदिक मेडिसिन है और इसको शहद के साथ उपयोग किया जाता है। फ्रेंड्स, बात करेंगे इसकी कीमत की तो लगभग 84 रुपये MRP में आपको 30 ग्राम क्वांटिटी में मार्केट में सभी मेडिकल स्टोर्स पर बड़ी ही आसानी से उपलब्ध हो जाएगा। फ्रेंड्स, यूजेस की यदि हम बात करेंगे तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि यदि छोटे बच्चे हैं जो 2 साल से लेकर 5 साल के अंदर हैं और आप उन्हें इस औषधि का उपयोग करवाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको इस चूर्ण की लगभग 5 ग्राम की क्वांटिटी, जो लगभग आधा ग्राम के करीब हो, आधे टीस्पून के करीब होगी, उसको एक किसी प्याली में ले लीजिए और उसमें 2 चम्मच शहद, 2 चम्मच आप उसमें शहद मिला लीजिए और उसका एक अच्छा सा मिक्सचर बना लीजिए और आप अपने नन्हे मुन्ने बच्चों को ये खिला सकते हैं, उनको चटा सकते हैं। शहद इस दवाई के कड़वेपन को दूर कर देगा और नेचुरली बहुत ज़्यादा स्वीट्स होता है, तो बच्चे दवाई का सेवन भी बड़ी आसानी से कर लेंगे। फ्रेंड्स, एडल्ट के लिए यदि डोज लेना है तो करीब करीब 10 से 15 ग्राम की क्वांटिटी में आपको इस चूर्ण को लेना होगा। 2 से 3 चम्मच शहद को लेना होगा और वो भी दिन में 2 से 3 बार इसी तरह से सेवन कर सकते हैं। बुज़ुर्गों के लिए तो ये दवाई अमृत की तरह काम करती है। जनरली देखा गया है कि बुज़ुर्गों के अंदर सर्दी जुकाम खांसी और फेफड़ों से रिलेटेड प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा क्रोनिक भी रहती हैं और ज़्यादा से ज़्यादा उन्हीं को होती हैं। तो फ्रेंड्स, आप इस चूर्ण का यही 1 टेबल स्पून चूर्ण, करीब 2 से 3 चम्मच शहद अपने स्वाद के अनुसार मिलाकर दिन में 2 से 3 बार उपयोग करें। मैं उम्मीद करता हूँ कि किसी भी तरह की क्रोनिक सर्दी, जुकाम, खांसी या फेफड़ों से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो रही हो, निमोनिया के सिम्टम्स आ रहे हों, उन सभी में भी बहुत ही जल्द से जल्द फ़ायदा पहुँचाता है। फ्रेंड्स, आई होप मेरे इस वीडियो से मेरे ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, यही मेरा उद्देश्य रहता है। फ्रेंड्स, आप अपने चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी करते रहिए, जिससे हम लोगों का मोटिवेशन बढ़ता रहे और हम इसी तरह की नई नई जानकारियों के साथ आपके समक्ष आते रहें। धन्यवाद।